हेलो फ्रेंड्स, तो वेलकम बैक टू गेमिंग विद शिवा। ये पता नहीं क्या हुआ मेरे साथ। और ये पता नहीं क्या हुआ, मेरा नेट का कनेक्शन ज़रा चला गया था और पता नहीं क्या हुआ, ये मैं यहाँ पहुँच गया। हाँ, तो हम शुरू करते हैं वीडियो का। आज हम खेलने वाले हैं फ्री फायर। अभी तक तो मुझे कुछ मिला नहीं है, मैं यहाँ पड़ा हुआ हूँ समुद्र में और पता नहीं क्या कर रहा हूँ। सर्फिंग मैं कर क्या रहा हूँ, जो भी है। आज हम खेलने वाले हैं फ्री फायर। पिछली बार जब हमने खेला था तो हम जीत गए थे। अब की बार भी पूरी यही कोशिश रहेगी कि हम जीत जाएं। यार थोड़ा जल्दी कर ले भाई। कहाँ पे हूँ मैं? ओ, मैं यहाँ पे हूँ। मुझे लूटना भी है। और कुछ भी नहीं किया, सेफ जोन भी आ गया। यार मेरा नेट का कनेक्शन जरा उड़ गया था। 35 लोग तो मर जिंदा हैं, बस 50 में से। बड़ी जल्दी आ गई जी, मेहरबानी आपकी। लोग उड़ा रहे हैं एक दूसरे को और मैं यहीं रह गया। मैं तो जोन में भी ना हूँ। मुझे मारेगा है, मुझे उसको कुछ है भी ना। क्या भाई मुझे मारेगा है? भाई जरा तवा निकाल रखा, तवा। बे चल, क्या बॉट है क्या? यार हद होती है। गन तो दे दे कम से कम। मत दे कुछ भी, देख बॉट है ये। अबे यार लकड़ी गोली जो भी है बहुत नहीं है। ओहो तू मारेगा। बंदूक नहीं है वो तो मुझ पे। यूएवी और ले आओ तुम। बंदूक तो मिले पहले। हाँ लग रही है, और बहुत ही बुरी लग रही। कौन सी गन है? शॉटगन मिल गई। हेल्थ किट लगाओ। उड़ा दिया। भागो भी, भागो भी, भागो। 8 है HP मेरी, लिटरली 8। हट जा, मैं तो लूटूंगा। हेल्थ किट लगाओ। यूएवी और आ गया। भागो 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 भागो, भगली भगली भगली। अबे मैं सेफ जोन में हूँ। एक और लगाओ। एक और लगाओ। भाई हद होती है यार। और कहाँ है? अब आओ। कौन आ रहा था? मुझे मारने आ रहे थे। कौन है भाई? कौन है? अब आओ। जब गन नहीं थी तब बहुत उड़ रहे थे। आओ आओ। मैं जिस तरह से खेल रहा हूँ ना, अगर पबजी होता तो मैं मर चुका होता। गाड़ी कहाँ है मेरी? गाड़ी लाओ। ड्रॉप तो आना है। कैसी गन ले रखी है मैंने? ये गड्ढा गन है। बकवास गन।
ये गन दे भाई अपनी कोई, ये दे जो भी है ये। बढ़िया, बस ऐसी गन चाहिए मुझे। यार कोई आ जाओ यार, मैं क्या करूँ ऐसे। लो मैं ऐसे घूम रहा हूँ ग्राउंड में, आ जाओ। अरे वाह, हमसे बैठोगे हैं हमसे? अबे यूएवी मेरी तरफ क्यों आ रहा? नहीं नहीं नहीं, ओबे नहीं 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 नहीं। ओहो यहाँ पे हैं बंदे। अभी पहुंचा मैं, आ गया बस। एक तो वो जा रहा। ओ नो, उस घर में भागता है, वो भी उस घर में भागता है। दोनों में से एक जिंदा बचेगा, एक तो वहीं से निकल रहा है। ये गन भी बेकार है यार, मुझे कोई बढ़िया सी गन चाहिए। हाँ लग रही। ओ बहुत ही कमजोर डैमेज है। भी बताऊँ गन लूँ, कौन सी गन है इस पे? क्या हो गया भैया? कौन भेड़ लिया और क्यों भेड़ रहा है? बड़ा खतरनाक डैमेज दिया भाई इस पे। ये गन थी, पता नहीं कौन सी गन थी, जो भी गन थी। एक तो वो जा रहा। आजा भाई, आजा भाई। किधर से आएगा भाई? किधर से? मुझ पे हमला, मुझ पे हमला, मुझ पे हमला। उड़ा दिया। उड़ा दिया। हाँ भाई, कौन आ रहा है? आजा। खत्म, एक बंदा बचा बस अब। ओ नो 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 भाई, बस अभी मत हील कर रहा हूँ मैं, बस हील कर लिया मैंने। वैसे डैमेज है मेरा, बहुत अच्छी बात है। इसे उठाओ। मुझे पता मैं खाऊं, लेकिन मुझे नहीं पता मैं खाऊं वो कहाँ है। ओए वो रहा। चल चल, बस तू गया।
बिल्कुल घटिया प्लेयर की तरह। मार मुझे, मार ले, कुछ ना हो रहा है, मार ले। ये देख, इसमें तो ऐसा डैमेज तो मेरे लिए कुछ भी नहीं है भाई। बात तुम्हारी ऐसे तो किसी को नहीं मार सकता मैं। कितनी गोलियां भून रहा था, कौन सी गड्ढा गन थी इस पे, इतना सा डैमेज दे रही थी, तो इतना। पबजी में ऐसे मैं कभी नहीं कर सकता, पबजी में तो भाई ऐसे छुप के खेलना पड़ता है एकदम शांति से। ये अब पिछली बार तो हम बहुत गंदे तरीके से खेले, बिल्कुल एकदम इससे घटिया कोई नहीं खेल सकता। अब की बार थोड़ा सीरियसली अच्छे से। आग तेरा हो, कोई गन मिल जाए बढ़िया सी। गन नहीं मिली। हाई टायर क्या लूट जोन है, गन तो मिली नहीं। ये पिस्टल है, हाई टायर लूट जोन। पिस्टल है ये, हाई टायर लूट जोन। अब समझ में आया, यहाँ पे ऐसी जगहों पे पिस्टल मिलती हैं। हाई टायर लूट जोन, पिस्टल मिलती है, पिस्टल। देखो ये कौन सी गन है, ये अच्छी गन है। ओबे एक मिल गई यार, एक मेरी फेवरेट गन। हाँ यार सही लूट मिल गया, बुरी नहीं है लूट। बल्ला आए, बल्ला रखो, बल्ला बढ़िया लगता है मुझे। आ जाओ, कोई हाई टायर लूट जोन पे आया नहीं। एसकेएस भी है मुझ पे, दोनों ही एक हैं। एक एसकेएस लो, एक एकेएम लो। चलो ये क्या है, ऑयल बैरल, ये क्या चीज़ है। अबे इससे क्या होता है, ये तो यार मैंने पहली बार देखी यार। M14 एसकेएस की जगह ये। भाई ये तो कुछ अलग ही है, क्या ये। बस ये था हाई टायर लूट जोन, इतनी भी कुछ खास नहीं थी जो काफ़ी हाई टायर। हाँ एक मिल गई है, बढ़िया है भैया। ये क्या है, और ये क्या है। नेक्स्ट सेफ जोन ऑन द करंट एयर ड्रॉप लोकेशन। बस मतलब ये है। ये ड्रम कैसे निकलेगा, मुझे ड्रम निकालना अच्छा नहीं लग रहा। अरे हिल मत यार, ये यूज़ कर ले, अच्छा रहेगा। ये ड्रम निकाल दो यार, कट नहीं चाहिए मुझे। हाँ ऐसा सही है। तो कौन मार रहा है, कौन मार रहा, कौन मार रहा। अरे मैं लेट क्यों गया। यार मैं लेट क्यों गया, मुझे लेट नहीं था। कहाँ है भाई यार, मेरा किल चोरी हो जाएगा, वो किसी और के हाथों मर जाएगा। ओह फिर हमला करेंगे। हेडशॉट, हेडशॉट। मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मुझे मुझे मारना पीछे मुझे। अरे मैं मारूंगा, आ गया मैं। हाँ ये बताओ, कहाँ है। अबे हो रहा यार, बहुत ही दूर है। दो बंदे, मैं जा रहा हूँ मारने। गया। कौन है भाई, कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, कौन है।
ओहो तुम हो। पता था हमें पता था तुम मारोगे। AR एमओ ले लो, AR एमओ ले लो, AR एमओ ले लो, एक मेडिकेट ले लो। ओ बंदे बंदे हैं इस जोन में, इस जोन में बंदे हैं। एक पीछे वाले को देखो, वो आ रहा, वो आ रहा। आगे बंदे ही बंदे हैं। यार मुझे कहीं मशरूम दिख जाए ना तो मज़ा आ जाएंगे। ओए होए ओए होए ओए होए, बड़ा मिस हो गए वो तो सारे शॉट्स। अभी बताता वरना। इसे तो मैं बता के ही हूँ। आगे भाई, अरे चल चेंज हो जा। कितना वाहियात आदमी था यार। रिलोड करके AR एमओ ले लूँ। अब कौन है? आ जाओ जिसे आना है, अभी मार रहा हूँ मैं सबको। आ जाओ भाई जिसमें हिम्मत है। भाई साहब ये क्या है? मॉन्स्टर ट्रक। ये ड्रॉप में आया मॉन्स्टर ट्रक। भाई साहब, ओले ये क्या चीज़ है? स्क्रीनशॉट तो बनता है इसका। ले लिया, स्क्रीनशॉट तो बनता था। अरे तो कितनी धीरे चल रहा है, ये क्या है? मैं खुल्लम खुल्ली गाड़ी लेके घूम रहा हूँ, किसी में हिम्मत है तो आ जाए। हमला करो मुझ पे जिसमें हिम्मत है। हिम्मत है। ओ भाई हेल्थ जारी, हेल्थ जारी। भाई साहब मार दिया। भाई साहब इसको तो बनता है भाई। मुझे उड़ाया इसने। कोई ऐसी वैसी बात नहीं है। M60 का डैमेज अच्छा था। मैं इसे भी ऐसी समझ रहा था। कोई नहीं कोई नहीं, हम इस बार बोया नहीं ले पाए। कोई नहीं कोई नहीं। भाई मुझे लगता है आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। बहुत खेले हम, मज़े आए बहुत। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना। चैनल पर नए हो तो घंटे का आइकन को दबाई देना और कमेंट तो कर ही देना। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं।